अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। शजील गोट फार्म की तरफ से मैं हूं आपका मेज़बान शुएब इरशाद। आज की इस वीडियो में स्पेशल जो एक मौजू मैं लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ वो ये है कि मुझसे मेरे कुछ दोस्त हज़रात मुझे कॉल करके पूछ रहे थे कि शुएब भाई बकरों को खांसी लगी हुई है, खुश्क खांसी है, या कई बकरों को या बकरियों को ज़ुकाम है और कईयों को बुखार भी है, तो इसका कोई हमें देसी इलाज बताएं। तो बहुत सारे देसी इलाज हैं जिनमें आपके बकरों को जो है वो सेहत तंदुरुस्ती मिल सकती है, उनकी बीमारी दूर हो सकती है। मगर एक जो मुफीद इलाज है, जो देसी किस्म का इलाज है, जो कि बहुत मौसर है जानवरों की बीमारियों में, वो ये है कि अगर आपके जानवर को किसी भी तरह का फ्लू है, कोई ज़ुकाम लगा हुआ है, बुखार है, या फिर नज़ला लगा हुआ है, या फिर खुश्क खांसी है, फेफड़ों की सोजिश है, या फिर उनकी किसी भी तरह की कोई मतलब समझ लें कि पुरानी खांसी है, वो आप दूर कर सकते हैं इस सुपर सलाइन लक्चरी की मदद से। माशाल्लाह ये एक ऐसी चटनी है कि जिसको खिलाने से आपका जो जानवर है वो उसकी खांसी 1 दिन से 2 दिन के अंदर अंदर जो है वो ख़त्म हो जाती है। आप भी कोशिश करें कि इसको अपने जो है घर में ला के रखें, अपने गोट फार्म पे ला के रखें, और इसका जो इस्तेमाल है वो मतवातर करें। महीने में 1 से 2 बार अपने जानवर को 20 से 25 ग्राम खिला दें। आप देखेंगे कि आपके जानवर को कोई भी पुरानी किस्म की हर तरह की खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और इस चीज़ को आप अपनी भैंस और घोड़ों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने बछड़ों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उनके लिए भी ये नहायत मुफीद चीज़ है। माशाल्लाह से ये सुपर सलाइन लक्चरी चटनी है, मैं अपने इन जानवरों को देता हूँ। जब भी मेरा कोई जानवर तरह ज़रा सा भी वो मुझे फ़ील होता है कि ये खाना पीना छोड़ गया है, या फिर ये है कि ये मतलब इसका हाजमा दुरुस्त नहीं है, इसको लूज़ मोशन लग गए हुए हैं, तो फिर मैं क्या करता हूँ, मैं इन अपने सारे जानवरों को, अपने बकरों को, मैं ये सुपर सलाइन लक्चरी की चटनी जो है ये इसके मैं एक डोज़ देता हूँ 25 ग्राम का। ये ऊपर लिखा भी हुआ है 25 ग्राम रोज़ाना आपने इसको एक डोज़ पिलाना है। और इसको सही होने तक, जब तक इनकी खांसी या इनका नज़ला या इनका बुखार जो है वो ठीक नहीं होता, तब तक आपने इनको 25 ग्राम रोज़ाना खिलाते रहना। तो आप देखेंगे कि आपका जानवर जो है वो उसकी खांसी भी दूर हो जाएगी और वो ठीक से खाना भी शुरू कर देगा। और इसके अलावा वो जो है उसका बुखार, नज़ला और फ्लू जो भी है वो सब कुछ उसका इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर अंदर ख़त्म हो जाएगा। और ये देखें माशाल्लाह ये मेरे बकरे हैं, कितने मज़े से खा रहे हैं चारा ये। और आप भी ऐसा किया करें। और जो ये खांसी का एक जो है वो मेन मसला है आजकल जो चल रहा है, वो खुश्क वंडा होता है। खुश्क वंडा देने से जानवरों के जो गले के अंदर है वो वंडा जाके जम जाता है, जिसकी वजह से उनको खांसी की जो है वो शिकायत हो जाती है। तो आप भी कोशिश करें अपने जानवरों को गीला करके वंडा खिलाएं, जैसा कि ये मैंने खिलाया। ये देखें, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये मैंने अपने जानवरों को गीला करके वंडा डाला हुआ है, ये देखें। ये आप भी कोशिश करें अपने जानवरों को गीला करके वंडा डालें, जिसमें जो तूड़ी है, इनकी सूड़ी है, चोकर है, और भी जो आपका खुश्क जो दाना है वो सारा जो है वो गीला हो जाए, जानवरों के गले के अंदर जो है वो जमे ना। तो जैसे ये नाक में चला जाता है, इसकी मट्टी तूड़ जो इसका आटा होता है वो सारा जाके क्या करता है, जानवरों के अंदर उनको खांसी का बायस बनता है। तो आपने भी कोशिश करनी है अपने जानवरों के लिए जो है वो ये गीला वंडा जो है उनको दें। और इसके साथ आपने क्या करना है, अगर रोटियां भी देनी है तो खुश्क रोटी नहीं देनी है, इसको आपने क्या करना है, जो है वो गीली रोटी जो है वो करके देनी है। और इसके साथ साथ ये सुपर सलाइन लक्चरी खिलाने के साथ आपने क्या करना है, इसका 25 ग्राम का एक डोज दे के साथ में आपने थोड़ा सा गुड़ का वो एक पीस दे देना है, लगा लें उसका गुड़ का पीस जो है वो 20 ग्राम का होगा, वो आपने इनको खिला देना। तो आप देखेंगे कि आपके जो माशाल्लाह बकरे हैं, उसकी खांसी, उसकी सर्दी, उसका नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, हर तरह का जो है वो ये मर्ज़ जो है वो दूर हो जाएगा। और ये माशाल्लाह एक देसी इलाज है आप लोगों के लिए, कि अगर आप चाहते हैं कि आप अपने जानवरों को डॉक्टरों से बचाएं, दवाइयों दारू से बचाएं और इंजेक्शन से बचाएं, क्योंकि इंजेक्शन लगवाने से कोई भी मसला हो तो डॉक्टर सबसे पहले इंजेक्शन लगाते हैं। तो इंजेक्शन लगवाने से जो आपका जानवर है वो स्ट्रेस में आ जाता है। तो आपने कोशिश करनी है जितना हो सके देसी इलाज करें। तो देसी इलाज के लिए आप जितना हो सके हमसे कांटेक्ट करें, हमारे पास जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो आपका जानवर जो है वो बगैर किसी डॉक्टरी दवाइयों के देसी इलाज से वो बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएगा। तो माशाल्लाह मैं अपने सब जानवरों को ये खिलाता हूँ।
चटनी भी। और अभी मैं आपके सामने एक दो को खिला के दिखाऊंगा, सबको तो नहीं मैं खिला रहा हूँ, क्योंकि ये है कि मैंने इनको परसों जो है वो सबको खिलाई है ये चटनी। तो अभी मैं इनको तकरीबन दूंगा एक हफ़्ते के बाद। तो अभी मैं एक दो को खिला के दिखाऊंगा आपको कि ये देखें कि कितने मज़े से और शौक़ से खाते हैं। और ये चटनी इतनी मज़े की चटनी है, जहाँ है तो जानवरों के लिए, मगर इंसान का अपना दिल करता है इसको खाने को, इतनी मज़े की इसकी खुशबू है। और जब मैं जानवरों को खिलाता हूँ तो वो मेरी उंगलियाँ काट खाने को दौड़ते हैं, इतनी मज़े से वो खाते हैं मेरी उंगलियाँ चाट चाट के, फिर मुझे वो जो है मेरी जान नहीं छोड़ते, मेरे पीछे पीछे भागते हैं। इतने मज़े की ये चटनी होती है, इसकी खुशबू इतनी मज़े की है। और इसके अंदर अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं ये देखें, अलसी, मल्ठी, कलमी, शोरा, नुशादर, सौंफ वगैरह ये इन्होंने मिक्स करके चटनी बनाई हुई है। तो बड़े मज़े से जानवर जो है ये इसको खुश होकर खाता है। तो भी मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। जी, तो ये देखें, ये है चटनी। ये अभी ये शॉपर जो है वो फुल हुआ होता है, अभी मैंने इनको परसों खिलाई है तो ये कम हो गया, मैं 25-25 ग्राम इनको खिलाई है। तो अभी मैं इसको निकाल के आपको दिखाता हूँ ये किस तरह की ये होती है। ये देखें, इसने मेरे हाथ में चटनी देख ली और ये मेरी तरफ आने को दौड़े हैं, मगर मैंने फिर छुपा ली है, क्योंकि इन्होंने फिर वंडा छोड़ देना था और इन्होंने मेरे पीछे भागना था। अभी मैं आपको दिखाता हूँ ये चटनी कैसे दिखती है। ये देखें अंदर से माशाल्लाह बड़ी मज़े की चटनी है इसकी। कभी आप खुशबू लेंगे तो आपको, ये देखिए उसने, बकरी ने मेरे से देख ली है और वो आने की कोशिश, मैंने फिर छुपा ली है। तो मैं भी क्या करता हूँ, आपको इनको खिला के दिखाता हूँ, एक डोज लेता हूँ इसका थोड़ा सा। जी, तो ये देख सकते हैं आप, इस बकरी को पता चल गया कि मेरे हाथ में ये चटनी है, तो ये मेरी ये जो है पीछा नहीं छोड़ रही है। ये इस तरह की देखें, मैंने 25 ग्राम का डोज ले लिया और ये देखें ये मेरे ऊपर चढ़ रही है खाने के लिए। अब इसने मेरी जान नहीं छोड़नी है। मैं दूसरे को भी एक दफ़ा देखें इसको सुंघाता हूँ, तो ये देखें, ये देखें, ये मेरे पीछे आ जाएंगे अब खाने के लिए। वो उससे बाहर नहीं निकला जा रहा है और ये देखें ये मेरी जान नहीं छोड़ रही है। ये देखें कितने मज़े से खा जाते हैं माशाल्लाह। ये देखें ये बकरी है मेरी माशाल्लाह से, और मैं दिखाता हूँ कि देखना इसका खाने का जो अंदाज़ा, ये देखिए कितने मज़े से खाएगी। ये देखें दीवार पे चढ़ गई है खाने के लिए। ये आप देख सकते हैं कितने मज़े से खा रही है। अगर ये मैं इसको मुंदरे, ये देखें मेरा मुंदरा है, इसको मैं खिलाने लगा था वो चला गया माशाल्लाह। बहुत ही शौक़ के साथ खाते हैं ये जानवर। आपने भी अपने जानवरों के लिए इसका इस्तेमाल यकीनी बनाना है। आप देखेंगे कि आपके जानवरों की हर तरह की जो खांसी है वो ख़त्म हो जाएगी। ये देखें ये अब लड़ रहे हैं खाने के लिए। ये देखें, ये देखें, ये देखें उंगलियां चाटेंगे मेरी, और इतनी ज़ोर से कई दफ़ा ये मुझे दांत मार देते हैं कि मेरी जो खून बहना शुरू हो जाता है। ये देखें इतना सारे ही इसको। अभी ये है कि मैं सबको नहीं दूंगा, मैं बस इनको थोड़ा थोड़ा टेस्ट करवाऊंगा, क्योंकि मैंने इनको परसों खिलाई है। तो ओवर डोज नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ को एक मतवातर जो है वो तरीके के साथ इनको खिलाएं तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है, बजाय इसके कि हम इसको, ये देखें ये भी आ गया माशाल्लाह से। मेरे खूबसूरत जानवर हैं और इनको मैं बहुत साफ़ सुथरा और इनकी ग़िज़ा का मैं बहुत ख्याल रखता हूँ माशाल्लाह। आप देख सकते हैं कितने अच्छे। और ये देखें इसका जिस्म माशाल्लाह, चेक करें इनका। ये देखें ये मेरी जान नहीं छोड़ रही है, कहती है कि मुझे खिलाओ, और मुझे अभी से ही खिलाना पड़ेगा ये सारा। तो आप भी अपने जानवर के लिए ये चीज़ को यकीनी बनाएं, इसका इस्तेमाल आपके जानवर की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है माशाल्लाह। आपके जानवर देखेंगे या उसकी पुरानी से पुरानी खांसी, ज़ुकाम, नज़ला, बुखार, और ना खाना पीना छोड़ जाना, पानी ना पीना, उनका हाजमा दुरुस्त नहीं होता जिनका, उनको भी आप खिलाएं तो इंशाल्लाह सब जानवरों के आपका देखेंगे कि उनकी हर तरह की जो बीमारी है वो ख़त्म हो जाएगी और जानवर आपका बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं, ये देखें मेरी उंगलियां चाट रहे हैं, ये देखें माशाल्लाह से। और ये भी अभी तक मेरी जान नहीं छोड़ रही है, क्योंकि उसको पता चल गया हुआ है कि ये मुझे छोड़ के उसको खिला रहा है। तो सबको मैं अभी नहीं खिलाऊंगा, मैं बार बार कहता हूँ, इसलिए कि मैं इनको नहीं खिला रहा हूँ, क्योंकि मैंने इनको परसों ये डोज दिया 25-25 ग्राम का। तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ आपको मेरी इस वीडियो से बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी। आप भी अपने बकरों के लिए सुपर सलाइन लक्चरी का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। इंशाल्लाह आपके बकरों की हर तरह की पुरानी खांसी, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम वो बिल्कुल
ठीक हो जाएगा और आपका जानवर तंदुरुस्त सेहतमंद हो जाएगा इंशाल्लाह। ये सुपर सलाइन लग्जरी, इसकी मार्केट प्राइस तकरीबन 220 है, तो आपको मिल जाएगी 210 तक या 230 तक मिल जाएगी इंशाल्लाह। अगर आपको अवेलेबल नहीं है तो आप हमारे शरील गोट फार्म वज़ीराबाद से कांटेक्ट करके हमसे ऑर्डर पे मंगवा सकते हैं। तो हमारा कांटेक्ट नंबर है 030347795994। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, अपनी राय दीजिएगा और अगर मज़ीद आप इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो हमारे गोट फार्म से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर है 030347795994। मैं डिस्क्रिप्शन में भी नंबर डाल दूँगा। इसके अलावा अगर आपको कोई भी मालूमात चाहिए हो तो आप वज़ीराबाद आके हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, हमसे मिल भी सकते हैं। और हमारे इस चैनल पर अगर आप न्यू हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए ताकि आपके जो दोस्त हज़रात गोट फार्मिंग के शौकीन हैं वो भी इस वीडियो से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। तो अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।